हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका नौशाद सर और आज हम लोग स्टैंडर्ड 3 के इंग्लिश का लेसन नंबर 4 पढ़ेंगे, जो पोएम है द सॉन्ग ऑफ द इंजिन। क्रिस्टीन वेतरले का ये पोएम है, तो आइए देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। व्हेन यू ट्रेवल ऑन द रेलवे एंड द लाइन गोज अप ए हिल, जस्ट लिसन द इंजन एज इट पुल्स यू विथ ए व्हील। तो जब तुम कहीं जर्नी पे सफर पे जाओ और कहीं हिल स्टेशन हो, ऊपर चढ़ना हो, पहाड़ी पर चढ़ना हो, गोज अप ए हिल, जब ऊपर पहाड़ी पर ट्रेन चढ़ गई हो, तो अब इंजन की आवाज सुनो, इंजन की आवाज सुनने की कोशिश करो और वो देखो कि वो कैसे अपने चाहत से, अपनी मर्जी से ऊपर खींचते हुए जाती है। दो इट गोज सो वेरी स्लोली, इट सिंग दिस लिटिल सॉन्ग, आई थिंक आई कैन एंड सो इट गोज अलोंग। तो हालांकि वो बहुत स्लो जाती है, धीरे धीरे जाती है, लेकिन फिर भी वो एक तरह का गाना गाते हुए जाती है। इट सिंग्स दिस लिटिल सॉन्ग, ये छोटा सा गाना गाते हुए जाती है। आई थिंक आई कैन, मैं ऐसा कर सकती हूँ, ऐसा बोलते हुए और वो आगे बढ़ते जाती है। बट लेटर ऑन द जर्नी वेन यू आर गोइंग डाउन ए हिल, लेकिन जब बाद में सफर के बाद में जब तुम वापस आते हो या उसी सफर में जब आगे जब नीचे जाना होता है, जब हिल से नीचे उतरना होता है, द ट्रेन रिक्वायर्स नो पुलिंग एंड द इंजिन सिंगिंग स्टिल, और ट्रेन जो है बिल्कुल खींचने की जरूरत नहीं होती है क्योंकि ढाल होता है और ढलान पे वो अपने आप नीचे जाने लगती है, तो भी इंजिन गाते रहता है, इंजिन फिर भी अपना गाना बंद नहीं करता है और गाते रहता है। इफ यू लिसन वेरी क्वाइटली यू विल हियर दिस लिटिल सॉन्ग, और तुम बहुत अगर आराम से शांति से सुनोगे तो ये गाना तुमको सुनाई देगा। जब वो हिल से उतर रही होती है ट्रेन, तो क्या गाना गाती है, आई थॉट आई कुड, मैं ऐसा कर चुका हूं, मैंने ऐसा कर दिया, एंड सो इट स्पीड अलोंग, और फिर उसकी स्पीड बढ़ते जाती है और उसने कहा कि मैंने ऐसा कर दिया, और ऐसा करते हुए वो पहाड़ी से नीचे उतरते जाती है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस है तो ये आपको भरना है। राइट राइमिंग वर्ड्स फ्रॉम द पोएम, तो पोएम में ऐसे चुन के इसके राइमिंग वर्ड लिखना है। तो हिल का एक मैं बता देता हूँ व्हील, बाकी आप खोजिए पोएम में रिंग्स का क्या है, सॉन्ग और बर्ड का क्या है, ये सारे आपको खोजना है। नीचे क्वेश्चन आंसर है, इसकी फिलहाल जरूरत नहीं है, जब जरूरत होगी तो इसको बताया जाएगा। तब तक के लिए बाय बाय।